तुम्हारा क्या है भैया? क्या क्या लिए तुमने भैया? 2 चाय और क्या लिए? 2 चाय और क्या लिए? 30 रुपये दीजिए भैया, 30 रुपये। सामने खड़ा हो जाओ। एक बड़ी दिया और क्या होना? छोटी होना। ये छोटी है आराम से रहे। और ये वाली बना मेरी वाली फोटो ले, आराम से ले। थोड़ा पिया का चाय पीना का तू बापू छोटी को देना है। हाँ छोटी को 40। अरे 5 रुपये बाद में लेना।